हेलो दोस्तों, मैं विवेक और टेक इंडिया के एक नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं इस बोया बाई M1 माइक का अनबॉक्सिंग। यह जो माइक है दोस्तों, आप यहां पर देख सकते हैं, यहाँ बोया बाई M1 लिखा हुआ है। यह M1 मॉडल है और यह बोया कंपनी के द्वारा बनाया गया है। तो यह जो माइक है काफ़ी अच्छा आपको साउंड क्वालिटी प्रदान करता है। अगर आप एक ट्यूटोरियल बनाना चाहते हैं या फिर आप कोचिंग क्लास लेना चाहते हैं ऑनलाइन, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपके लिए यह माइक काफी बेस्ट हो सकता है। सो दोस्तों, इस वीडियो में मैं इस माइक का अनबॉक्सिंग करूंगा, साथ ही इस माइक का ऑडियो टेस्ट भी आपको दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो बॉक्स है यह है बोया बाई M1 माइक का बॉक्स और यह मैंने अमेजोन से खरीदा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं यह बोया के ब्रांडिंग के साथ आता है। यह बाई M1 मॉडल दिया गया है। यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर पीछे में स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाता है और यहाँ पर कुछ इसके फीचर इंक्लूड किया गया है। इस माइक का खास बात यह है दोस्तों कि यह मोबाइल, टैबलेट, कैमरा, इन सभी चीज़ों में आसानी से कनेक्ट हो जाता है। सो दोस्तों, अब चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले मैं इसका अनपैक करता हूं, तो आप यहां से इसे देख सकते हैं। सो दोस्तों, जब आप इसे अनबॉक्स करते हैं तो आपको कुछ इस तरह का एक बैग देखने को मिलता है, जो कि छोटा सा बैग है। आपको एक कार्ड देखने को मिलता है और इसमें हम देख सकते हैं और क्या कुछ है, तो यहाँ पर देख लीजिए। और यहाँ पर एक डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिलता है, जो कि यह डॉक्यूमेंट है इस बोया बाई M1 माइक को चलाने के लिए, किस तरह से आप इसे ऑपरेट कर सकते हैं। सो दोस्तों, इन सभी को करते हैं हम साइड और यहाँ पर इसे देखते हैं। यह जो बॉक्स है आप यहाँ देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा लेदर यहाँ पर दिया गया है और यहाँ पर बोया का ब्रांडिंग भी दिया गया है। सो दोस्तों, अब इसे करते हैं ओपन। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यह जो हमारे पास, देखिए यह जो माइक आ चुका है और देखते हैं इसमें क्या कुछ देखने को मिलता है। सो दोस्तों, यहाँ पर कुछ और टूल्स यहाँ पर दिया गया है और यह है बैग। सो दोस्तों, ये है बोया बाई M1 माइक और बात करते हैं इसके कुछ फीचर के बारे में। तो ये है जो बोया का माइक है और इसमें अभी और कुछ दिया गया है जो कि इसमें इनबिल्ड है। यहाँ पर बात करते हैं तो ये जो है काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको देखने को मिलता है और इसमें बोया का ब्रांडिंग है और यहाँ पर स्विच दिया गया है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ पर कैमरा दिया गया है और उसके नीचे ऑफ स्मार्टफोन, यानी कि अगर आप इसे ऊपर करते हैं इस स्विच को तो यह कैमरा मोड में हो चुका है और इसे नीचे करते हैं तो यह स्मार्टफोन मोड में हो चुका है। तो इस तरह से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी अच्छा और काफ़ी लंबा यहाँ पर तार दिया गया है, जो कि करीब 20 फीट इसका तार है। यहाँ पर देखने को मिलता है 3.5 mm का जो जैक कोड होता है, आप इसे अपने स्मार्टफोन में लगा सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पर कुछ आपको टूल्स दिया गया है जो कि काफ़ी यहाँ पर देखने को अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर देखिए क्या कुछ आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर एक कन्वर्टर देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आपको सॉफ्ट रुई के जैसा एक देखने को मिलेगा, जो कि आपके नॉइस को काफ़ी अच्छा तरह से इसे रिड्यूस करता है। यहाँ पर एक बैटरी देखने को मिलता है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो दोस्तों, एक क्लिप आपको यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि आप इसे अपने शर्ट या टी शर्ट में लगा सकते हैं। यह जो बैटरी दिया गया है दोस्तों, आप जब कैमरा में इसे यूज करते हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यह जो आप इसे देखिएगा तो ऐसे यह ओपन होगा, तो यहाँ पर आप उस बैटरी को सेट कर सकते हैं। तो देखिए मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बैटरी लगाने का यहाँ पर जगह दिया गया है। बैटरी लगाने के बाद इसे फिर से आप लॉक कर दीजिए। लॉक करने के बाद आपका जो माइक है कम्प्लीटली तैयार हो चुका है। सो दोस्तों, आप इसके बाद यह जो आपको रुई जैसा देखने को मिलता है जो कवर है, आप इसे इस तरह के अपने माइक में इस तरह से फिट कर दें। फिट करने के बाद ये जो आपका क्लिप है, आप इस माइक के यहाँ पर जो दिया गया है आप इसमें ऐसे फिट कर लें। इसके बाद आप जहाँ भी चाहें, जैसे चाहे अपने शर्ट में, टी शर्ट में इस तरह से लगा सकते हैं। सो दोस्तों, यह जो माइक है काफ़ी अच्छा आपको आवाज़ देगा और आपका जो भी साउंड है काफ़ी क्लियर कर देने वाला है। इस कन्वर्टर के थ्रू आप अन्य यूज में इसे ला सकते हैं। तो दोस्तों, बात करते हैं इस माइक के अब साउंड क्वालिटी के बारे में। तो चलिए अब देखते हैं इसका साउंड क्वालिटी। सो फ्रेंड, ये जो आप आवाज़ सुन रहे हैं, ये जो आवाज़ है इस बोया बाई M1 माइक के द्वारा आवाज़ रिकॉर्ड किया जा रहा है। इससे पहले आप जो वीडियो देख रहे हैं अनबॉक्सिंग का, उसमें मैंने अपने स्मार्टफोन का माइक को यूज किया हूँ। तो आप देख सकते हैं उस साउंड क्वालिटी और इस साउंड क्वालिटी में क्या कुछ डिफरेंस आपको देखने को मिलता है और आप इस तरह से इसमें फाइंड कर सकते हैं कि क्या सच में बोया का M1 जो माइक होता है वो अच्छा होता है यूट्यूब के लिए, या फिर कहिए तो
किसी और पर्पस के लिए, जैसे आप ट्यूटोरियल बनाना चाहते हैं या फिर लाइव क्लास लेना चाहते हैं, तो आपके लिए ये बेस्ट माइक हो सकता है। सो दोस्तों, अगर आप इस माइक को परचेज करना चाहते हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से इसे परचेज कर सकते हैं। आप वहां से जब परचेज करते हैं तो आपको ओरिजिनल माइक का लिंक दिया गया है और आप ओरिजिनल माइक ही ले पाइएगा। सो फ्रेंड, आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो एक लाइक जरूर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिए। अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर, घंटी दबाकर ऑल कर दीजिए, ताकि मैं जब भी ऐसा वीडियो लाऊं आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। जय हिंद।